अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अच्छा दोस्तों, आपके पास अगर करोला 82 है, टोयोटा करोला 82 मॉडल है और उसमें 4K इंजन पड़ा हुआ है, ठीक है, और उसको मेहरान का कार्बोरेटर लगा हुआ है, 4K या 7K इंजन पड़ा हुआ हो, तो कोई गाड़ी स्लो में झटके मार रही हो पहले दूसरे गियर में, तो प्लग वायर भी आपके ठीक हो और ब्रेकर पॉइंट अगर लगा हो वो भी ठीक हो, तो उसके बाद क्या मसला होता है गाड़ी में, मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। आपकी गाड़ी में ये मसला होगा, फिर आप गाड़ी का स्लो जेट चेक कर लें। आपको मैं स्लो जेट दिखा भी देता हूँ, ठीक है। ये होते हैं स्लो जेट। अगर स्लो जेट ख़राब हो तो आपने करना क्या है, ठीक है। मैं आपको बता देता हूँ, आपने अगर उसको निकालें, ये ऊपर रिंग लगा होता है ये ब्लैक कलर का, अगर ये रिंग ख़राब हो तो इसको उतार दें, इसकी जगह आप वाटर टैप लगा दें। ये इसके ऊपर वाटर टैप लगा के यहाँ से ये हवा नहीं लेनी चाहिए, ठीक है। यहाँ से अगर ये हवा लेगा तो ये गाड़ी स्लो में झटके मारेगी, ठीक है। अगर प्लग वायर, स्पार्क प्लग ये चीज़ें सब ठीक हो तो झटके मारने का सबसे पहली वजह भी होती है कि स्पार्क प्लग को शॉर्ट कर रहे हो करंट, तो तब भी गाड़ी झटके मारती है। अगर ये चीज़ें ठीक हो तो आपके कार्बोरेटर का जो स्लो जेट है ये ख़राब होगा, ठीक है। ये भी स्लो जेट है, ठीक है, इसके ऊपर रिंग नहीं है। अगर रिंग ना हो तो आप वाटर टैप लगा दें, क्योंकि अक्सर रिंग नहीं मिलते, तो या फिर आप धागा लगा दें, ठीक है। नलकी का जो धागा होता है वो लगा के लगाएं ताकि गाड़ी इंजन से हवा न ले। इसकी जो लोकेशन है मैं आपको बता दें, देखें ये मेहरान का कार्बोरेटर लगा हुआ है, यहाँ पर ऊपर एक स्क्रू भी लगा होगा, ये देखें यहाँ पर जब मैं हाथ लगा रहा हूँ यहाँ पर ये स्क्रू यहाँ पर लगा होगा और इसको बंद होगा, ये आप निकाल लें बाहर और इसको निकाल के आप ठीक कर लें। छोटा सा फॉल्ट आपके साथ शेयर करना था, ठीक है।